तो कैसे हैं दोस्तों, अभी मेरे पास एक पैशन प्रो गाड़ी आया था। उसके इंजन जो है ना एकदम खड़ खड़ कर पूरा आवाज़ कर रहा था। अभी हम आपको दिखाते हैं कि इंजन आवाज़ काहे कर रहा था। तो यही पैशन प्रो अपना गाड़ी है, देख सकते हैं सारे इंजन वगैरह सारा हम खोल दिए हैं। ये करेंट है, ये देख रहे हैं, यही आवाज़ करता है। इसी की वजह से अपना गाड़ी जो है एकदम ट्रैक्टर की तरह आवाज़ कर रहा था। दोस्तों देख सकते हैं ये करेंट है अपना, इसी की वजह से आवाज़ आ रहा है। जिसका आवाज़ सुनिए आप, देख रहे हैं कैसे आवाज़ कर रहा है। इसी की वजह से गाड़ी जो है एकदम ट्रैक्टर नहीं है तो आवाज़ करता है। वीडियो हम बहुत जल्दी अपना चैनल पर डालेंगे।